चंदा माँ की दुनिया में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी तुलसी के गुणों के बारे में। तुलसी की दवाई बनती है, हम पूजते भी हैं, हम दीपक भी जलाते हैं और कई औषधि के बारे में काम आती है। अगर आपको भूख नहीं लगती है, आपको क्या करना है, तुलसी के पत्ते ले लीजिए, 21 पत्ते ले लीजिए, इन्हें अच्छे से धुल लीजिए, उन्हें सिलबट्टे पे पीस लीजिए, सूती कपड़े में उनका रस निकाल लीजिए, इसे पी लीजिए तो पाचन क्रिया आपकी ठीक हो जाएगी, भूख लगेगी आपको, जरूर करके देखिए। सर्दी जुकाम में भी तुलसी बहुत काम करती है। इसके लिए क्या करना है, तुलसी के पत्ते ले लीजिए सर्दी जुकाम के लिए, और अदरक ले लीजिए, और ज़्यादा नहीं 10 ग्राम अदरक होना चाहिए, और इसमें भी 21 पत्ते ले लीजिए, अच्छे से धुल लीजिए और इन्हें सिलबट्टे पे पीस लीजिए, इन्हें भी सूती कपड़े में निचोड़ लीजिए। इनका रस पीने से सर्दी जुकाम नहीं रहता है। पीलिया रोग में भी तुलसी बहुत काम करती है। तुलसी के पत्ते 1 तोला रस निकाल लीजिए और 1 तोला निकाल लीजिए मूली का रस, और इनमें 20 काली मिर्च ले लीजिए, और इसमें का जो अरख निकलेगा, अरख में गुड़ मिला लीजिए, और गुड़ मिला करके, गुड़ का भी ऐसा ही बनना चाहिए जैसा इनका रस है। इसे गुड़ को पका लीजिए, चाय की तरह ठंडा कर लीजिए, इन्हें 3 चीज को एक साथ मिला लीजिए। इन्हें पीने से पीलिया का रोग नहीं रहेगा। एक दूसरा नुस्खा बताऊंगी आपको, पीलिया है। एक अरंठी के पत्ते होते हैं, कटवा कटवा, जैसे पहले हम किसान लोग पहले बोते थे मक्का, और मक्का में सन बोते थे, सन के भी पत्ते कटिंग कटिंग से रहते हैं, पर वो खेत में नहीं, वो कहीं भी हो जाते हैं अरंठी के पेड़, उनके कटवा कटवा पत्ते होते हैं। मैं इसमें कैमरे पर दिखा दूंगी सुदेरी, जो अब तो रात हो रही है, बाहर मिलते हैं वो, जहाँ जंगल खेत जमीन में। तो ये अरंठी के पत्ते मिल जाएं तो इन्हें भी 21 ले लीजिए और इन्हें सिलबट्टे पे पीस लीजिए, इनका भी अरख निकाल लीजिए, और इन्हें मिला करके गुड़ में ले लीजिए, काला नमक ले लीजिए, और इन्हें पकाइए 250 ग्राम पानी में, और जब रह जाए आधा गिलास या 1 कप चाय की तरह पी लीजिए। पीलिया रोग रह नहीं सकता, चाहे काला पीलिया हो और चाहे दूसरा पीलिया होता है, नहीं रहने का करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।